Don't forget to hit the like button. And 10 बार बोलते हैं लोग। Hey guys, good morning. So second time Sunday ride और इस बार मेरे साथ है मेरे दोस्त संदीप। 6 बजे का प्लानिंग था, 6 बजे का प्लानिंग था हमारा इस पेट्रोल पंप पे मिलने का, मुकुट पेट्रोल पंप। और संदीप यहाँ पे आ गया। पकड़िए संदीप, कार्ड दिखा, तेरा कार्ड नहीं चलाना और इसको कैसे चलाना है इससे तो ना पीछे से वीडियो निकालेगा। अपन जब चलेंगे ना तो देखेंगे कि थोड़ा अलग एंगल आ जाए भी। और लेकिन तो गाइस ये कैमरा कैसा लग रहा है भाई? अच्छा लग रहा है ना? तो अभी वेट कर रहे हैं हमारे फ्रेंड्स का कि आ जाए, हम यहाँ से निकलेंगे। इंस्टाग्राम पे अपडेट भी कर दे कि लेट हो जाएगा। ये होता है ग्रुप पे थोड़ा आगे पीछे तो हो जाता है यार। आवाज़ सुननी है अपने को, पब्लिक को आवाज़ मांगता है। वो एक उधर भी आवाज़ आ रहा है, बस 2 मिनट। ओहो चले चलो ऐसे मतलब बाप रे बाप 45 मिनट लेट इस बार। अगली बार सिर्फ 15 मिनट लेट थे, इस बार 45 मिनट। कह सकता हूँ भाई इस बार हमारे पास 2 ऐसे राइडर है जो ऑलमोस्ट सेम दिख रहे हैं। एक के पास है 390 और एक के पास है डोमिनार। कैसे हो भाई? गुड मॉर्निंग। आज थोड़ा लेट हो गया। मैं कब से 5 बजे से हूँ। 5 बजे से क्या कर रहे हो? सबसे पहले क्या है, उधर खड़े थे। देखो भाई 5 बजे से आए वहाँ पे, वो देखो वो भाई 5 बजे तो कोई तो डबल सीट है। हाथ हो जाए। नाम रोशन ऋत्विक। तो हाँ नहीं वो इस बार नहीं, नेक्स्ट संडे वो आएंगे। बस काफ़ी मतलब सेम 1 2 3 4 5 6 7 ये आगे का ये कस्टमाइज किया है। माइंड ब्लोइंग यार। और आज देखो आज बैग लाना भूल गया हमें, तो ये आपके पास देखो जाते समय हम ये बंदा लाया हूँ मैं, बैग बड़ा बैग लेके आया हूँ मैं। यहाँ पे इतनी बड़ी गाड़ी है कि इस गाड़ी का आवाज़ ही नहीं आ रहा है। चलो साथ में 2 जने यहाँ पे। और ओहो अरुण भाई इस बार मिस कर रहे हैं हम बाकी पुराने लोगों को। रियली अब तो होते तो हमारा ग्रुप जो है 12 से 15 लोगों का लगता है। इस गाड़ी का जो साउंड है ना इतना बवाल आ रहा है। वहाँ पे रुकना है अपने को। और एक और सब्सक्राइबर 390 वाले वो आगे निकल के मिलेंगे आगे हम उनसे। और यहाँ पे मिल लो हमारे इस बार सेकेंड राइड में ज्वाइन हुआ हमारे साथ। इनका अच्छे से इंट्रो जान लेते भाई। अपना नाम अच्छा वाला आपका नाम रोशन। आप यहाँ पे आ जाओ। भाई ने न्यू R1 फाइल ली है।
मैं कंफ्यूज हो गया था सुबह, मुझे लगा आप जानते होंगे ना हेलमेट के अंदर कुछ पहचान में नहीं आ रहे हो भाई, सही बात है। सो यहाँ पे ऑलमोस्ट आप दोनों ट्विंस लग रहे हो यार, सेम जैकेट, देखा तारीफ ट्विंस वगैरह। यहाँ पे हमारे नए फ्रेंड्स, भाई आपका नाम हमें अभी तक जाना नहीं। रियल प्रियल। चलो भाई मिलते हैं अहुरा के पास, तो इनका मतलब अंदर से असली चेहरा देखेंगे। और इनके पास है यामाहा R1 वर्जन 2, R15 सॉरी R1 ले लिया भाई, 1000 सीसी का नाम ले लिया मैं। चलो चलो हाँ क्यों आता बीच में भाई? तो क्या हो रहा है बीच बीच में जो ट्रक वाले हैं ना, अपना लाइन छोड़ के साइड में आ जा रहे हैं, जिसकी वजह से राइट पूरा, ये देखो जब गाड़ी आ रहा है तो भी भाई घुस रहा है बीच में। तो लगता है आपला ग्रुप मागे आहे, एक आपला ग्रुप मागे आहे, ठीक है हमें गाड़ी उभा करूँ, ठीक है ठीक है गाड़ी उभा करूँ। हाँ जाना कहाँ है? पहुँच गया, यही लोकेशन है। और यहाँ से घर पे क्या है? फिर यहाँ से घर पे हो गया। हाँ एग्जैक्ट पहुँच गया। इस बार रफ्तार थोड़ी स्लो थी क्योंकि मैं डबल सीट था और मेरे दूसरे यूट्यूबर मतलब दूसरे भी जो पार्टनर वो भी डबल सीट थे, और इस बार हम शायद से जल्दी पहुँच गए शायद से कि। और इस बार बहुत ओल्ड ग्रुप आया भाई, वो जो लाइन से वहाँ पे जो गाड़ी दिख रहा है ना यार, मज़ा आ रहा है भाई। वापस से मतलब बोर नहीं होंगे यहाँ पे आके। हाँ जी बोर तो बिल्कुल नहीं होंगे, और मैं तो बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि मुझे हर वीक नए सब्सक्राइबर लोग मिल रहे हैं। यहाँ पे हमारे कुछ सब्सक्राइबर लोग से मिलो। सो हेलो भाई, आपका नाम? राज। योगेश भाई, हाइफा है आपको तो पता ही है। हाँ जी, तो वाह मतलब यहाँ पे यही है, बोर नहीं होंगे। एक से एक का बाइक और साउंड जो दिल को भा जाए। हम भी पालघर से ही है, भाई को रास्ते में देखा तो हम लोग सोचे भाई तो आने वाले, लास्ट वीडियो देखा ही था उनका, तो वहाँ पे मिलेंगे, भाई से बातचीत कर रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है। इनकी सारी वीडियोस देखते हैं, बहुत अच्छा छा चुके हैं ये। थैंक यू सो मच। तो इनको अब सब सेलिब्रिटी बन गए हैं एक तरीके से। नहीं सेलिब्रिटी नहीं बनाना है, फिर मतलब लोचा हो जाएगा यहाँ वहाँ घूमना, फिर वो नहीं चाहिए मुझे, फ्रीडम चाहिए। Yes, बहुत तकलीफ होता है। और आपका स्टाइल एकदम देवानंद जैसा लगा भाई, क्या फुल जैकेट, मजा आ गया। यहाँ पे बड़ा हो जाएगा भाई, जब हमें छोड़ के जा रहे हैं। आते समय भी हम कॉल किया नहीं, मैसेज किया नहीं भाई, थोड़ा सा हो गया टाइमिंग बिगड़ गया थोड़ा सा, कुछ नहीं चलता है। नेक्स्ट संडे पूरे व्लॉग में मजा आएंगे, पूरे व्लॉग में स्टार्ट टू एंड तक मजा आएंगे। तो भाई घर पहुँच के मुझे मैसेज कर देना। ओके भाई, हाईफाई हो जा भाई। जियो चलो भाई। तो भाई की बसंती कहाँ है भाई? नाम क्या रखा है इसका? नामकरण किया नहीं है, जल्दी करेंगे नामकरण करेंगे और आपको बताएंगे इसका नामकरण क्या किया। बताएंगे। जिस तरह हम लोग लोकल ट्रेन में बैठते हैं ना, मतलब तीन सीट पे 4 लोग वैसे बैठे हैं, 1 2 3 4, और यहाँ भी देखो 1 2 3 4 लोकल ट्रेन में बैठते, वैसा सीन हो गया। देखो वहाँ पे भाई थोड़ा जगह देना, वैसा सीन हो रहा है। नाश्ता पानी हो गया, अब नाश्ता पानी हो गया, लेकिन बहुत कंफ्यूज हो गए हम लोग। कंफ्यूज हो गए वो बाद में बताएंगे। लेकिन यहाँ पे यार क्या क्लासिक बाइक है यार, बेल्ट है, व्हील्स में गियर्स दिख रहे छोटे छोटे। ये ऐसी चीज़ है कि मुझे पसंद है इसके गियर्स। ये देखो ना व्हील्स कैसे हैं, आई डोंट नो, बता नहीं सकता। लेकिन यहाँ पे लव दिस यार, यामाहा RX 100। तो अगर मुझे ऑफ़र मिले तो मैं ये गाड़ी को लूँ। हाँ जी, नहीं ऑफ़र बदल भी सकता हूँ। वहाँ की बाइक चलाने वाले का फेवरेट बाइक तो रहेगा यार यामाहा R1। तो यही MS के भाई के पास यही, तो वहाँ कसम अपने से नहीं हो पाएगा। इसके चेन में वाइट पाउडर लगाया है क्या? तो चलो भाई, तरुणेश गया ना नीचे से गया वो घर, उधर से ना गया घर पे, नीचे से ब्रिज के नीचे से 4 रोटी से।
तो तरुणेश गया है, हमारे 2-3 सब्सक्राइबर पीछे हैं। नहीं आ रहे। राइड में मज़ा आ गया और इस ग्लव्स का डेट निकल चुका है। मैं जल्दी नया ग्लव्स लेने वाला हूँ। मैंने देख लिया ग्लव्स कैसा लेना मुझको। जरा ग्लव्स तो फेंको। बोले तो ग्लव्स ऐसा आने वाला है। ये आने वाला है। यही ग्लव्स है। ये ग्लव्स वो शानदार ग्लव्स है। ये प्राइस वाइज नहीं बताएंगे लेकिन बहुत ज़बरदस्त है, पूरा ऊपर तक कवर कर रहा है भाई। चलेंगे जल्दी। और दोनों फिंगर टच है। अच्छा फिंगर टच है ये भी, अच्छा है, सही है भाई। मज़ा आया अपने को आज, बहुत मज़ा आया। सेकंड ग्रुप के साथ मचा दिए। और हमारे भाई तू कैमरामैन वहीं पर है ना, वेडिंग वाला क्यों शूट कर रहा, तू वहाँ रहे ना, मजा एकदम चिल रख। मज़ा आया राइड करके, एकदम मज़े से सेफली राइड कर किया। कोई तकलीफ नहीं। थैंक यू सो मच भाई राइड में। और भाई आ जाओ, इनसे तो हम बहुत जल्दी मिलने वाले हैं। इनके घर पे आने हैं वडोदरा नहीं यार। हेलो भाई का अपने ब्लॉग्स बहुत अच्छा रहता है। प्लीज़ शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब और घंटे का बटन दबाना मत करो। वो जल्दी आपको वीडियो आ जाएगा, आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं डोंट फॉरगेट टू हिट द लाइक बटन। यस, मैंने सिर्फ यही सीखा है अभी तक और धीरे धीरे प्रैक्टिस चालू है मेरा। जल्दी इनकी कैफे रेसर है, उसका रिव्यू बनाने आऊँगा मैं। वाड़ा कैफे रेसर कौन सा है? बनाया इन्होंने भाई, अभी तक चेहरा नहीं दिखाया यार। तुमने आ जाओ यहाँ पे, चेहरा नहीं दिखाया। हाँ, दिल खुश कर दिया। तो देख लो भाई का चेहरा यहाँ पे। सो मज़ा आ गया। मतलब आज काफ़ी अच्छा खासा ग्रुप था, बड़ा ग्रुप था। चलो गाइस, या तो भाई चलो यहाँ से चलते हैं हम। संदीप हेलमेट उठा ले, तो हमारे 2 पार्टनर वहाँ पे खड़े हैं। चलो अब हम जा रहे हैं सीधा अपने अड्डे पे। कोई तो डायरेक्ट मिलते हैं। सेकेंड संडे सही सलामत घर पे पहुँच गए। इस बार मज़ा आ गया। जोश दे दिया है ना ये भाई भंगार में। खाली जोश दी हम लोग। ये भाई भंगार में बेचने वाले थे। हमसे बात हमको बोले कि मैं गाड़ी भंगार में बेच रहा हूँ, तो मैं बोला मुझको दे दे, मैं करता हूँ। खर्चा करने के लिए तैयार है इसमें। हाँ एकदम भाई। तो सुनो क्या हुआ, मैंने कल की वीडियो में कहा था कि भाई अगर आप चाहते हो ये गाड़ी चले रास्ते पे तो भाई कमेंट्स करना है मारुति 800 स्टार्ट। और यहाँ पे मारुति 800 को स्टार्ट करने के लिए देखो भाई कितने साल बाद साफ सफाई कर रहे हो भाई। 2 साल बाद 2 साल बाद देखो गाड़ी में क्या हाल होता है। दिख रहा है आपको, दिख रहा है ये सब जो कचरा दिख रहा है तेरे गाड़ी से निकला है सब। ये सब जो दिख रहा है वाह, ये तेरी गंजी भी 2 साल पुरानी हो गई। देख तेरी तो, अरे बाप इतना धूल उड़ गया। अरे सब तो देखो गाड़ी चालू हो ना हो लेकिन हम इसमें काटा कुट्टी तो अभी चालू कर देने वाले हैं। तो इसका जो पहले का आगे का डिज़ाइन है ये वाला, ये डिज़ाइन ये हम इसको अभी काटने वाले हैं। तो भाई साहब यहाँ गाड़ी को काट रहे हैं भाई। ओके काटो भाई काटो, मतलब 2 दिन से काट ही रहे हैं इसको। तो यहाँ पे गाड़ी का एक पार्ट कट चुका है ये। अरे वो भी कट गया, अरे वाह। ये मेरे बाइक में लगाऊंगा मैं। हाँ कितना मस्त लगेगा ना, मेरे बाइक में लगाऊंगा। KTM में, ये मैं KTM में लगाऊंगा। KTM न्यू हैंडल, वाओ। सो जब मिल बैठे मेरे यार तो ये बन जाएगी कार। वाह ताली हो जाए। क्या सीन है कि दुनिया में टैलेंट की कमी नहीं है। हाँ जी, लोगों के पास एक अपना टैलेंट होता है। तो जैसे कि आप वो इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, सोशल मीडिया के जरिए आप देखते हैं। तो यहाँ पे क्या हो गया, आरिफ जो बाइक को कट कर रहा था उसके बाद उसको गैरेज पे काम कर रहा था, तो और ज़्यादा काम आ गया तो वो काम को साइड में रख के फिर जाके उस मतलब बाकी काम कर रहा था तो गाड़ी साइड में आ गया। तो इंजन चालू आज हुआ नहीं, इंजन कल परसों चालू होगा जो आप सेकेंड ब्लॉग में देखोगे। और मैं आ गया हूँ, मैं पूरा थक गया हूँ। मतलब राइड किया, आरिफ के पास गया, दोस्त लोग से मिला, मतलब थोड़ा काम वाम था, इसकी वजह से मैं नींद नहीं मार पाया और मैं पूरा थक गया हूँ। सो अभी जाता हूँ, आराम करता हूँ और आप ये कल सुबह टाइम पे ब्लॉग देखो। सो गाइस, सो डोंट फॉरगेट टू हिट, एक चैन कैसे बोलते हैं, डोंट फॉरगेट टू हिट द लाइक बटन। वापिस बोल, डोंट फॉरगेट टू हिट द लाइक बटन। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक बटन दबाना ना भूले, वीडियो को शेयर जरूर करें। और ये थोड़ा क्या है, जो डिवाइन लुवाइन और एमीवे और रफ्तार सभी के गाने बहुत सुन रहा हूँ ना आजकल, तो वैसा सीन हो गया है। सो और इंग्लिश में बोलना है यार थोड़ा, तू थोड़ा चाहे इंग्लिश में बोलना, मैं इंग्लिश में बोलता हूँ, तू बोल कुछ भी बोल। अरे बोलना इंग्लिश में, तू इंग्लिश में बोल, मैं बोलूँगा। इंग्लिश में बोलूं? कुछ भी बोल। हाय हेलो हाउ आर यू?
सो गाइस, हाय, हेलो, हाउ आर यू? Don't forget to hit the like button. एंड 10 बार बोलो यार लोग।